All right, let's begin with the latest news break that is coming in, and it seems there is an as expected massive suspense over portfolio allocation ahead of hope. Sources tell us NDA allies informed on birth. They've been told what portfolio is being allocated to the ones who will be taking oath today. However, portfolios only after oath. They've been informed that they'll be announcing the portfolios after birth. Portfolio information at meeting with JP Nadda allies. Nadda one-on-one meetings planned. That's the big news that we are getting in. I want to immediately connect to Piyush Mishra, joining us live with the latest. Piyush, of what we know of the allies that would be taking oath today alongside other BJP leaders and the Prime Minister, have they been told what portfolio they're going to be allocated, or all of that is only after the oath-taking ceremony? Well, as far as portfolio is concerned, that will be informed them later on. But one thing has been told to all the leaders who are part of today's Chai Par Charcha with Narendra Modi is that who is going to become cabinet and who will be MOS. That's for sure that leaders have been told that, you will be holding cabinet portfolio or you will be holding MOS portfolio. That's for sure, and that has been informed to all the leaders. After they take oath today at around 7:15 by evening or by tomorrow morning, the portfolios would be allocated to them. What we are given to understand is that BJP is going to keep the important portfolios with it, like the defense, home, MEA, finance. These portfolios would be kept by BJP only, and the remaining, like railways, civil aviation, urban development, and others, would be given to the NDA allies. You would remember, Priti, that JDU was eyeing on agriculture and railways. Sources have told us that they are very much not only for this agriculture and railways, but they also have bargained with BJP to give special status to Bihar. At the same time, what we were also given to understand is that TDP is most likely eyeing for IT department, IT and communications, and two more MOS portfolios, but that would be decided later. They were also looking for the special status for Andhra Pradesh, but all these things would be discussed later. What we are also learning is that a committee is likely to be formed, which will be looking into the demands of giving special status to Bihar and Andhra Pradesh. But as far as portfolio allocation is concerned, that will be done either by today evening after the oath-taking ceremony or by tomorrow morning. All right, I'm also joined by Himanshu Mishra. He's joining us from the Prime Minister's residence, where those images emerged a short while from now. Himanshu, koi surprises hain is pure oath taking mein? Aur portfolio ke hisab se kya bataya gaya hai kaun cabinet berth pe hain, kaun MOS berth pe hain? देखिए, मुझे लगता है अब से थोड़ी देर के अंदर जो है ये कैबिनेट राष्ट्रपति भवन से जो है रिलीज आ जाएगा, किसको कैबिनेट बद दिया जा रहा है, किसको जो है इंडिपेंडेंट चार्ज और कौन एमओएस होगा, ये थोड़ी देर में मुझे लगता है क्लियर हो जाएगा अब से आधे घंटे के अंदर। और उसी हिसाब से, उसी सिक्वेंस से जो है सभी मंत्री बैठेंगे। सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओथ होगी, उसके बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, अमित शाह, फिर नितिन गडकरी, और उसके बाद जो सीक्वेंस ऑफ नंबर है वो तमाम सीनियरिटी के अकॉर्डिंगली जो है सभी कैबिनेट मंत्री शपथ लेंगे। अब देख, बस अब से कुछ देर में ये साफ हो जाएगा कि कैबिनेट कितने मंत्री बनने जा रहे हैं, कितने जो है इंडिपेंडेंट चार्ज के मंत्री होंगे और कितने जो है एमओएस होंगे। ये तमाम चीजें साफ हो जाएंगी, और मुझे लगता है जैसी ओथ स्वेयरिंग खत्म होगी और एनडीए के सभी घटक दल के नेता जो है वो बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा के घर पे डिनर के लिए जाएंगे, उसके थोड़ी ही देर बाद लगभग 10:30 बजे के करीब ये भी साफ हो जाएगा कि किसको कौन सा विभाग जो है वो मिलने जा रहा है। बहुत से पुराने मंत्री हैं। कुछ नहीं है मेरे पास। आप कितना खुश हैं सर? आप खुश हैं? आप कुछ समय दीजिए। नहीं, कुछ नहीं मालूम। पीएम मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, इस पे क्या कुछ कहना है आपको? बढ़िया। All right, so that's Suresh Gopi, who is a BJP MP from Thrissur, Kerala, BJP's first MP there. But I want to bring in my colleagues back into the conversation. Himanshu is still with us. Himanshu, thodi der mein pata chal jayega, ek aap keh rahe hain suchi aa jayegi ke kaun cabinet, kaun independent charge, kaun MOS. Koi surprises hain BJP ke apne khud ki list ko lekar?
मुझे लगता है देखिए जो लबोलबाब जितने मंत्री बनने हैं वो हो गए, पश्चिम बंगाल से जो है शांतनु ठाकुर को एक बार फिर से मौका दिया है, सुक्रांत मजूमदार जो स्टेट यूनिट प्रेसिडेंट है उनको बनाया गया है, इसी तरीके से सुरेश गोपी जो केरला से एकमात्र भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा सांसद जीते हैं उनको मंत्रिमंडल में शामिल किया जा रहा है, तमिलनाडु से एल मुर्गन वो मंत्रिमंडल में शामिल हैं, इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो सीआर पाटिल जो गुजरात से हैं, गुजरात के प्रदेश अध्यक्ष भी है वो मंत्रिमंडल में शामिल है, उसके साथ ही मनसुख मांडविया जो है उनको मंत्रिमंडल में शामिल किया गया, तो तमाम इस तरीके से नए कई चेहरों को अडेक्ट किया गया, कई पुराने चेहरे जो है वो ड्रॉप हुए, पुराने चेहरों में ड्रॉप हुए या तो हार गए, चुनाव हार गए, जिसमें आर के सिंह हो सकते हैं, मीनाक्षी लेखी का जो है वो टिकट नहीं हुआ था, ऐसे तमाम कई चेहरे हैं, अनुराग ठाकुर को जो है वो मंत्रिमंडल में, स्मृति ईरानी जो है उनको वो चुनाव हारी है, अनुराग ठाकुर चुनाव जीत गए लेकिन उनको मंत्री नहीं बनाया जा रहा, उसका सबसे बड़ा कारण ये भी है कि अगर जेपी नड्डा सरकार में आ रहे हैं तो फिर अनुराग ठाकुर को जो है मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिलेगी, उनको पार्टी के अंदर जो है संगठन में जो है एक बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, वो देखना कौन सी जिम्मेदारी होगी, क्योंकि जेपी नड्डा का जो अध्यक्षीय कार्यकाल है वो 30 जून तक है, अगर ऐसा होता है 30 जून तक उनका कार्यकाल है तो पार्टी को एक नया पार्टी प्रेसिडेंट भी मिलेगा और उसके साथ साथ जब उनकी टीम बनेगी तो उसमें अनुराग ठाकुर को जो है बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, क्योंकि अनुराग ठाकुर ने जो है 2010 से जो है वो लगभग अगर हम देखें तो 6 साल तक जो है वो राष्ट्रीय युवा मोर्चा अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाली है और राष्ट्रीय युवा मोर्चा के अध्यक्ष यानी भारतीय जनता पार्टी के जो 5 प्रमुख मोर्चे हैं उनका अध्यक्ष का जो बराबरी है वो जनरल सेक्रेटरी के इक्विवेलेंट होती है, तो हो सकता है कि उनको एक बड़ा पद जो है अनुराग ठाकुर को वो संगठन में मिले, इसी तरीके से स्मृति ईरानी चुनाव जरूर हारी है लेकिन हो सकता है उन्हें संगठन में लाया जाए, एक बड़े रोल के अंदर लाया जा सकता है, स्मृति ईरानी जो है महिला मोर्चा की पूर्व अध्यक्ष रह चुकी है, राज्यसभा में सांसद थी, उसके बाद लोकसभा जीती 2019 में, उन्होंने राहुल गांधी को चुनाव हराया, वो वहां चुनाव हराया जहां पर कांग्रेस का गढ़ था, ये नहीं कहा जा सकता था कि कांग्रेस को यहां हराया जा सकता है, वहां जाके स्मृति ईरानी ने कांग्रेस के सबसे बड़े नेता राहुल गांधी को चुनाव हराया था, इस बार वो भले ही चुनाव हार गई है तो मुझे लगता है संगठन में उनको भी एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी जो है वो मिलेगी। हिमांशु, जो टॉप 5 मान लेते हैं कैबिनेट मिनिस्ट्रीज हैं जैसे होम, फाइनेंस, एमईए, डिफेंस, इसमें कोई फेर बदलाव है क्या, मतलब जो रूमर मिल्स है क्या कह रही हैं? मुझे लगता है कि बहुत ज्यादा फेर बदलाव नहीं आएगा, क्योंकि निर्मला सीतारामन को भी जो है एक बार फिर से कैबिनेट में लाया गया है, एस जयशंकर हैं कैबिनेट में, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह है, गृह मंत्री अमित शाह हैं, तो ये चारों पोर्टफोलियो जो है मुझे लगता है इन चारों के पास ही रह सकते हैं, हो सकता है कोई छोटा मोटा बदलाव आपको दिखे लेकिन इतना जरूर है कि जो CCS वाले 4 मंत्रालय हैं, होम मिनिस्ट्री, डिफेंस मिनिस्ट्री, फाइनेंस एंड एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री, इन चारों मिनिस्ट्रीज को जो है गठबंधन के किसी भी साथी को नहीं दिया जाएगा, ये इंश्योर कर दिया गया है, लेकिन जो भी इन चारों मिनिस्ट्रीज में मंत्री बनेगा वो भारतीय जनता पार्टी से होगा ये मानकर चला जा सकता है, और निर्मला सीतारामन जो है वो पहले डिफेंस मिनिस्टर रह चुकी हैं और पूरे 5 साल का कार्यकाल जो है उन्होंने वित्त मंत्री के तौर पर निभाया, पिछले 3 डिकेट्स में कभी ऐसा नहीं हुआ है कि किसी भी एक फाइनेंस मिनिस्टर ने जो है पूरा 5 साल का कार्यकाल किया हो, चाहे वो वाजपेयी गवर्नमेंट हो या मनमोहन सिंह की सरकार हो या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कार्यकाल हो 2014 से 19 तक, अरुण जेटली 5 साल के लिए वित्त मंत्री थे लेकिन 2 ऐसे मौके आए जब उनके स्वास्थ्य कारणों से जो है उन्हें मिनिस्टर विदाउट पोर्टफोलियो कर दिया गया, लेकिन निर्मला सीतारमन जो है 5 साल कंटिन्यूअस रही है और एक भी विवाद जो है निर्मला सीतारमन के साथ नहीं लगा, तो ये एक तरीके से उनकी एक अचीवमेंट मानी जा सकती है और उनका कद जो है पिछले 2017 के बाद से बहुत बड़ा है, हम सब जानते हैं पहले जब वो 2014 में मंत्री बनी थी तो वो MOS फाइनेंस थी और कॉर्पोरेट अफेयर मिनिस्ट्री में उनको उनके पास इंडिपेंडेंट चार्ज था, लेकिन 2017 में उनको जो है डिफेंस मिनिस्टर बनाया गया, CCS का पार्ट होता है डिफेंस मिनिस्ट्री और वो CCS की मेंबर बनी 2017 के बाद, और देखिए उसके बाद लगातार जो है निर्मला सीतारमन का जो है एक कद पार्टी और सरकार में बढ़ा, उनको वित्त मंत्रालय जैसी बड़ी जिम्मेदारी भी जो है अरुण जेटली के बाद दी गई,
तो एक तरीके से उनका एलिवेशन जो है वो लगातार होता रहा है, लेकिन ये भी कयास है कि पीयूष गोयल या अश्विनी वैष्णव जो है वो वित्त मंत्री बन सकते हैं, लेकिन इन सभी चीजों पर से जो है वो मुझे लगता है पर्दा जो है वो जल्द हटेगा, जैसी कैबिनेट की ओथ हो जाएगी उसके बाद जो पोर्टफोलियो को बांटा जाएगा या उनका डिवीजन का डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा उससे साफ हो जाएगा कौन जो है रायसीना हिल्स की उन चार मंत्रालयों में रहेगा और किसके पास जो है बाकी बड़े मंत्रालय रहेंगे, क्योंकि बड़े मंत्रालय बहुत है, कृषि मंत्रालय बहुत बड़ा है, ग्रामीण विकास मंत्रालय, रोड एंड ट्रांसपोर्ट, रेलवे, सिविल एविएशन, ये ऐसे मंत्रालय हैं जिनके ऊपर नजर जो है गठबंधन के कई साथी दलों की भी है। टीडीपी भी यही चाहता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े हुए मंत्रालय जो है उनको दिए जाए। हिमांशु, अगर हम अभी जस्ट वो देखें कि कितने लोग आए हैं, उसमें से लग रहा है कि अबाउट 50 या 53 बीजेपी से हैं जो अभी जो प्रधानमंत्री के घर पे आवास पे थे, और अबाउट 12 मान लें तो एलाइज हैं। जो ये 12 एलाइज है ये सारे अकोमोडेट हो रहे हैं? बिल्कुल, 12 के 12 एकोमोडेट हो रहे हैं, और अगर उसमें देखा जाए तो सबसे ज्यादा जो है मैं आपको नाम बता देता हूँ, राममोहन नायडू जो है वो टीडीपी से है, चंद्रशेखर पनासानी टीडीपी से, ललन सिंह जो है जेडीयू से, रामनाथ ठाकुर जेडीयू से, जयंत चौधरी आरएलडी से, चिराग पासवान एलजेपी रामविलास से, प्रताप राव यादव शिवसेना, एकनाथ शिंदे से, जितेंद्र नामाजी हम पार्टी से है, चंद्र प्रकाश चौधरी अतसू से है, रामदास अठावले आरपीआई से हैं, अनुप्रिया पटेल अपना दल से हैं, एसडी कुमार स्वामी जो है जेडीएस से हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो एक एलाइज पार्टनर को अगर जगह नहीं मिली है तो वो है अजीत पवार वाली एनसीपी को, उनके भी एक सांसद जीते थे लेकिन उनको जो है गठबंधन में जगह नहीं मिली है। ये माना जा सकता है कि शायद उनको आने वाले दिनों में उनकी पार्टी का रिप्रेजेंटेशन जो है वो अगले कैबिनेट रिशफल में दिखाई दे।